नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से मधु विलेज कुकिंग में। तो चलिए अब हम यानी रेसिपी बनाना अब शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यानी रेसिपी बनाने के लिए जो भी सामान लेना होगा यानी हम ले चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, फाइनली यानी हम आवड़ा ले लिए हैं, जो कि सर्दियों में यानी अभी ठंड का समय है तो अभी आवड़ा मिल रहा है। तो देखिए हमने आवड़ा यहाँ पे यानी आधा किलो यानी हाफ के जी आवड़ा ले लिए हैं। चलिए आवड़ा का अब यानी आज हम बनाएंगे मुरब्बा, जो कि आवड़ा खाना सर्दियों में बहुत ही अच्छा होता है, जो कि खांसी जुकाम होता है वो भी ठीक हो जाता है, और आवड़ा खाने से जो बाल झड़ता है वो भी सही रहता है। यानी तो आवड़ा खाना चाहिए। तो देखिए हमने यहाँ पे आंवला ले लिया है, हम लोग इसे ज़्यादातर आवड़ा बोलते हैं। तो यानी हम आंवला यहाँ पे आधा केजी ले लिए हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो आप लोग देखिएगा। तो देखिए हमने ताज़ा बहुत ही फ्रेश यानी हरा हरा आंवला ले लिए हैं। आंवला को सबसे पहले हम धो लेंगे। करागा पानी में आंवला डाल लेते हैं, आंवला को धो लेंगे। आंवला पानी में डाल दिया, आंवला को अब अच्छी तरह से धो लेंगे। आंवला धो लिया, अब आंवला को निकाल लेते हैं। आंवला को हमने अच्छी तरह से धो लिया है। आज हम बनाएंगे आंवला का मुरब्बा, जो कि खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और हेल्दी होता है और टेस्टी भी बहुत ही अच्छा लगता है। मीठा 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 खट्टा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए आंवला बहुत ही यानी ताज़ा है। तो आंवला को हमने अच्छी तरह से धो लिया है। हमने यहाँ पे देखिए यानी चाउमीन खाने वाला चम्मच ले लिया है, 3 खांचा वाला। आप चाहे तो चाकू या कुछ जैसे कुछ भी हो नोकीला घोंपने वाला, उससे घोंप सकते हैं। तो सभी हम आंवला में सबसे पहले यानी अंदर तक आंवला में बीज तक छेद करेंगे। तो सभी आंवला में इसी तरह छेद करेंगे। आंवला को हम तीनों चारों तरफ घुमा घुमा कर अच्छी तरह से छेद करेंगे, ताकि अंदर तक आंवला में छेद हो जाए। सभी आंवला में इसी तरह से देखिए आंवला में छेद करते समय यानी आंवला में से पानी निकल रहा है और अंदर तक छेद करके निकालेंगे। ऐसे ही सभी आंवला को छेद करके निकालेंगे और रख लेंगे। जब भी आप मुरब्बा बनाइए यानी आंवला का, तो सबसे पहले आंवला को छेद कर देने से उसके बाद बनाने से बहुत ही अच्छा बनता है। यानी इसमें अंदर तक हम जब उबालेंगे तो इसमें अंदर तक चीनी का पाक जाएगा, तब अच्छा लगेगा। अगर छेद करके ना बनाने पर, छेद अगर नहीं कीजिएगा और बनाइएगा तो अच्छा नहीं बनता है। इसलिए सबसे पहले यानी आंवला को हम छेद कर लेंगे, चारों तरफ से पलट पलट कर। छेद हमें यानी सावधान से करना है, ताकि हाथ में ना हिले। चारों तरफ से धीरे धीरे घुमा घुमा कर छेद करेंगे। अच्छी तरह से छेद कर ले रहे हैं। सभी आंवला में अब इसी तरह छेद कर लेंगे। तो देखिए अच्छी तरह से यानी चम्मच को नीचे ले जा रहे हैं आंवला के अंदर और निकाल रहे हैं। इसी तरह घूम घूम कर यानी छेद कर लेंगे अच्छी तरह से। तो आंवला को यानी छेद करने में थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि आंवला अभी हाफ के जी है। तो 5-6 आंवला में छेद कर लिए। अभी बहुत सारा आंवला है तो हम छेद कर लेंगे, उसके बाद बनाएंगे। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो देखिएगा। अगर आप लोग को अच्छा लगे और आंवला का मुरब्बा आप लोग खाए होंगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आज हम पहली बार बना रहे हैं और खाएंगे। आंवला में छेद कर लिए। अब आंवला को देखिए हमने अच्छी तरह से अंदर तक छेद कर दिया है। अब आंवला को रख लेते हैं। चूल्हा धरा लिया, चूल्हे पर कढ़ाई रख देते हैं। कढ़ाई में अब पानी डाल देते हैं, आधा कढ़ाई पानी डाल लेंगे। आवड़ा में अच्छी तरह से यानी छेद कर लिए हैं। अब आवड़ा को हम पानी में डाल देते हैं उबालने के लिए। आवड़ा को हम उबालने के लिए अपने अंदाज से यानी पानी आधा कढ़ाई डाल दिए हैं। आवड़ा इसी में डाल दिए। अब आवड़ा को ढक देते हैं उबालने के लिए। आवड़ा को हम अब जितना देर में उबले अच्छी तरह से आवड़ा को उबाल लेंगे। अब आवड़ा को चेक कर लेते हैं। आंवला अभी उबल रहा है। आंवला को अच्छी तरह से उबालेंगे, ताकि जो हमने अंदर अंदर छेद किया है आंवला में, अच्छी तरह से उसमें का यानी कच्चा उसा जो भी है खट्टापन निकल जाए। आंवला उबल ही गया, थोड़ा सा और उबाल लेंगे, उसके बाद उतारेंगे। आंवला उबाल लिया, अब आंवला उतार लेते हैं। आंवला उबाल लिया, आंवला को अब निकाल लेते हैं प्लेट में। देखिए आंवला यानी अच्छी तरह से उबला गया है। जो हम छेद किए उसमें अंदर तक यानी पानी चला गया है, उबाल कर उबलाया है। तो तब सभी आंवला इसी तरह निकाल लेंगे पानी में से।
ये आंवला हम निकाल लिए, आंवला अच्छी तरह से उबाल लिए हैं। ये आंवला में का जो पानी है इसे फेंकेंगे नहीं, इसे रख लेंगे। पानी सबसे पहले हम कटोरी में ढार लिए, बर्तन में रख लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली यानी हम आंवला में का पानी निकाल लिए। आंवला में का पानी आप चाहे तो पी सकते हैं। आंवला का पानी पीने से जैसे बाल झड़ता है तो बाल नहीं झड़ेगा, और खांसी भी होता है तो खांसी भी नहीं होता है, क्योंकि हम आंवला उबाले तो आंवला का सभी विटामिन यानी पानी में चला है, निकल गया। तो आंवला का पानी हम लोग यानी पी जाएंगे। और आप भी चाहें तो आंवला का यानी मुरब्बा जब भी बनाए तो पानी यानी उबाले आंवला, तो उसमें का पानी अच्छी तरह से यानी निकाल ले साफ से और पी जाए। पीने से बाल नहीं झड़ता है। यहाँ पे आंवला हम निकाल लिए हैं। अब आंवला को रख देते हैं यानी ठंडा होने के लिए। आंवला अच्छी तरह से ठंडा होगा। कढ़ाई में अब हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं पाक बनाने के लिए। यानी कढ़ाई में पानी डाल दिया, पानी हम थोड़ा सा डाले हैं। जितना आंवला रहेगा उतना ही चीनी लगता है आंवला का मुरब्बा में। तो देखिए आंवला लिए हैं हाफ के जी, तो हाफ के जी यानी चीनी ले लिए हैं आधा किलो। तब पानी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तब चीनी डालेंगे। पाक बनाने के लिए थोड़ा सा पानी डालना चाहिए, ज़्यादा नहीं, क्योंकि चीनी में से पानी अभी बहुत ही निकलेगा यानी चाशनी बहुत ही बनेगा। तो इसलिए पानी थोड़ा सा डालेंगे कढ़ाई में। तो थोड़ा सा पानी डाल दिए हैं, पानी अब गर्म होगा। पानी में हम चीनी को डाल देते हैं। चीनी डालकर अब चाशनी बनाएंगे। तो देखिए हमने हाफ के जी चीनी लिए थे, चीनी डाल दिए कढ़ाई में। चीनी डाल दिए। अब चीनी को अच्छी तरह से चला कर यानी चीनी का अब चाशनी बनाएंगे मुरब्बा के लिए। देखिए चला कर अब चाशनी अब बनाएंगे। तो दोस्तों फाइनल देखिए हम चाशनी बना रहे हैं। चाशनी को चलाते रहेंगे और बनाएंगे। जो चीनी में झाग होता है तो देखिए वही ऊपर यानी उजला उजला हो जाता है। तो अब चाशनी को चलाते रहेंगे और धीरे धीरे बनाएंगे चाशनी। तो दोस्तों फाइनल देखिए पाक बना लिए। अब पाक चेक कर लेते हैं। देखिए पाक यानी हमारा बन गया, क्योंकि इसमें से तार तार होने लगा। तब इसमें हम आंवला डाल देते हैं। पाक बनकर तैयार हो गया। अब इसी में देखिए आंवला डाल देते हैं। आंवला को हम धीरे धीरे डालेंगे ताकि पाक देह पर छटके ना। देखिए हम सभी आंवला पाक में डाल दिए हैं। अब आंवला को अच्छी तरह से कढ़ाई में यानी पाक में मिला लेंगे। चाशनी अब बनाइए यानी आंवला का पाक। तो जब तार जैसा होने लगे, हाथ में चिपकने लगे, तो बुझिए कि यानी पाक हो गया, अच्छी तरह से पाक बन गया। अब इसी में हम आंवला को मिला लेते हैं। तो दोस्तों देखिए फाइनली यानी हम पाक बनाकर उसमें आंवला डालें। तो अब आंवला को हम अच्छी तरह से पाक में यानी डबका लेंगे, ताकि इसमें अंदर तक आंवला में चाशनी पाक चला जाए यानी चाशनी चला जाए। तब इसके बाद हम आंवला को उतारेंगे। यानी तो देखिए इसमें आंवला धीरे धीरे यानी सिकुड़ भी रहा है, क्योंकि अंदर में इसके अंदर में पाक जा रहा है आंवला में। तो इसको धीरे धीरे यानी सिकुड़ने लगा। अब थोड़ा थोड़ा आंवला में कलर आने लगा और पूरा कलर आ जाएगा तब आंवला को हम उतारेंगे। मुरब्बा बन गया। मुरब्बा को हम प्लेट में निकाल लेते हैं। मुरब्बा में अच्छी तरह से पाक डाल लिया है। देखिए पाक थोड़ा थोड़ा है, अब प्लेट में निकाल लेते हैं। मुरब्बा सभी निकाल लिए कटोरा में। अब इसमें जो पाक है वो भी निकाल कर इसी पर डाल देंगे, ताकि अच्छी तरह से मुरब्बा टान लेगा। तो दोस्तों फाइनली हम मुरब्बा निकाल लिए कटोरा में। अब मुरब्बा को हम रख देंगे और एक दिन बाद यानी अब कल खाएंगे और टेस्ट करके बताएंगे कि मुरब्बा कैसा बना हुआ है। मुरब्बा में कलर भी अच्छी तरह से आ जाएगा। तो देखिए मुरब्बा बन गया। मुरब्बा को रख देंगे, कल खाएंगे, उसके बाद आप लोग से बताएंगे कि कैसा बना है मुरब्बा। तो दोस्तों फाइनली यानी आज सुबह हो गया है। यानी आंवला के मुरब्बा को हमें रखे हुए एक दिन पूरा हो गया है। चलिए अब आंवला का मुरब्बा को चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों फाइनली देखिए आंवला का मुरब्बा यानी बनकर तैयार हो गया। बहुत ही अच्छी तरह से यानी कलर आ गया है। एक दिन रख देने पर थोड़ा सा कलर आ जाता है। तो देखिए कलर आ गया है और सभी पाग अच्छी तरह से आंवला के मुरब्बा में सोख लिया है, जो कि थोड़ा सा भी पाग नहीं है। देखिए पाग यानी जम गया है। तो बहुत ही अच्छी तरह से परफेक्ट आंवला का मुरब्बा बनकर तैयार हो गया। देखिए मुरब्बा यानी बनकर तैयार हो गया। चलिए अब मुरब्बा हम चेक कर बताते हैं कि कैसा बना है। तो दोस्तों फाइनली नहीं आंवला का हम मुरब्बा ले लिए और अब खाएंगे, तो टेस्ट करके बताते हैं कैसा बना है। तो आप लोग भी आ जाइए खाने के लिए। तो फाइनली हम आंवला का यानी मुरब्बा बनाए, खाए, बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही स्वादिष्ट बना था। हम आंवला का मुरब्बा बनाए। तो आप लोग कैसा लगा कमेंट में लिख कर जरूर बताइएगा। वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। अगला रेसिपी हम कौन सा बनाए आप लोग कमेंट में लिख कर बताइएगा, तो हम जरूर बनाएंगे। तो फिर आप लोग से हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।